तो गाइस आज हमारे पास आया है उलानजी का मोटो ब्लॉकिंग हाउसिंग केस। और ये बॉक्स के अंदर क्या क्या आता है मैं देखना चाहता हूँ। बॉक्स के अंदर बाकी कुछ नहीं आता, यहाँ पर सिर्फ एक केस आती है, बबल रैप में होती है। और इस बबल रैप का आवाज़ देखो, मजे आ गए। बट अभी केस के अंदर देखो, केस एक नॉर्मल है, एक लेंस का कवर आता है, लेंस कवर, और एक एक्स्ट्रा लेंस अगर आप फिट करना चाहते हो उसका कवर आता है। ये साइड से कुछ ऐसे होल्स जो दिख रहे हैं, उसका फ़ायदा ये है कि आप यहाँ से डायरेक्ट बैटरी और माइक एडाप्टर लगा सकते हो। तो इसमें आपको शटर बटन ऊपर मिल जाता है और पावर बटन साइड में मिल जाता है, जो कि फुल्ली फंक्शनेबल है। इस केस का फ़ायदा ये है कि आप विदाउट कवर निकाले बैटरी चेंज कर सकते हो, पूरा गोप्रो बाहर निकालने की जरूरत नहीं। और माइक अडेप्टर और लाइट्स वगैरह, इसमें एक्सटर्नल डिस्प्ले वगैरह आप आराम से लगा सकते हो। ऐसे ही मिनी अनबॉक्सिंग देखने के लिए जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।